ये देखिए दोस्तों, ये एक मशीन जो अभी जा रही है हमारी एमपी की तरफ। और एमपी में होशंगाबाद में दोस्तों इन्होंने किर्लोस्कर इंजन के साथ में मांगा था। किर्लोस्कर इंजन, ओरिजिनल किर्लोस्कर इंजन के साथ में 616 के टायर लगे हुए हैं। न्यू 616 के टायर आप देख ही रहे होंगे। और दोस्तों सपोर्ट कीजिए, और जहां ऑल ओवर इंडिया में जहां से भी आपको, जहां पर भी आप रहते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं और इस मशीन के बारे में जानकारी दे सकते हैं और मशीन ऑर्डर दे सकते हैं।